माँ दुर्गा का पूजा में भी बलि का विधान है, इसको कहते हैं बलि विधान। अर्थात अपने मर्जी से नहीं हो रहा है, ये जो शास्त्र के आधार पे है। सेवेंथ नहीं, एक्चुअली सॉरी, 14th सेंचुरी में एक बहुत ज्ञानी पंडित हुआ करते थे, जिनके लिखा हुआ 28 पुस्तक के आधार पे पूरा धर्म का जो भी काम होता है बंगाल ईस्टर्न इंडिया में, उन्हीं के लेख से आता है। उनका नाम था रघुनंदन भट्ट, बहुत ज्ञानी थे। तो उन्होंने ये भी लिख रहा, वो तो इतने भी लिख रहे हैं कि दुर्गा पूजा पद्धति वगैरह बहुत कुछ लिख रहे हैं। तो सात्विक उपाय में भी माँ दुर्गा का अगर पूजा हो रहा है तो अष्टमी के दिन बलि मैंडेटरी है। और भी उनके और भी उग्र रूप में पूजा होता है, उसमें तो और भी बलि देना पड़ेगा।